हेलो दोस्तों, स्नीजिंग या छींकना एक आम प्रक्रिया है, लेकिन आज जो हम आपको बताने वाले हैं उसे जानकर आप अगली बार छींकने में जरूर सावधानी बरतेंगे। यदि आप बहुत ताकत से छींकते हैं तो एक्सपर्ट बताते हैं उससे आपकी पसलियों में फ्रैक्चर भी हो सकता है। साथ ही अगर आप छींक को दबाने की कोशिश करते हैं तो उससे आपके सिर और गर्दन की ब्लड वेसल्स नष्ट हो सकती है और आप अपनी जान से हाथ धो सकते हैं। तो दोस्तों, अगली बार छींकने में जरूर सावधानी बरतें और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।